दोस्तों, अगर आप सहरा के किसी रेगिस्तान में अकेले घूम रहे हैं और आपको ये आवाज सुनाई दे तो वहाँ से तुरंत भाग जाना। ये मत सोचना वहाँ बैठकर कोई बच्चा झुंझुना बजा रहा है, वरना आपकी जिंदगी के झुंझुने बज जाएंगे। ये आवाज है रेटल स्नेक की। रेटल स्नेक इस आवाज को अपनी पूंछ से बजाता है, और वो भी जब जब उसको लगता है कि उसकी जान को खतरा है। ऐसे में अगर आपको रेटल स्नेक कहीं दिख जाता है तो धीरे धीरे अपने कदमों को पीछे रखते हुए वहाँ से तुरंत भाग जाना। इसके बावजूद भी अगर रेटल स्नेक आपको काट लेता है तो आप उसको अपने दिमाग में बिठा लेना, क्योंकि हर रेटल स्नेक के लिए अलग एंटी वेनम लगता है, और एक गलत एंटी वेनम आपकी जान भी ले सकता है।